कैसन छो भाई लोग। आज हम बने हैं एक दिन के लिए पानी पूरी वाला। देखते हैं कितना कमाते हैं। दिल्ली की गर्मी, ऊपर से इतना मेहनत लग रहा है भाई। देखते हैं कैसा रहता है आज का चैलेंज। छोड़ दो भैया। पानी थोड़ा ज्यादा ठंडा करना पड़ेगा। लो भाई लोग, पहली ग्राहक तो बिल्कुल दिल्ली वाली फैशन में है। मंकी भैया से गोलगप्पा खाना तो बनता है। भैया संभल के देना, ये सेल्फी में सब रिकॉर्ड हो रहा है। देखो भाई लोग, आज की कमाई हुई पूरे 10,000। तो कॉर्पोरेट मजदूर कैसा लगा सुन के? चलो दोस्त लोग, अगली बार कुछ और नया करते हैं। हाँ भैया, फिर मिलेंगे मस्ती के साथ।